अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल किचन में ज़ीनत के साथ। आज मैं लाई हूँ छोटी सी रेमेडी जो कि बहुत ही बच्चों के लिए मुफीद है। बड़ों के भी, बड़े भी पी सकते हैं, छोटे भी। जैसे मौसम चेंज हो रहा है उसकी वजह से आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी कहवा, जो कि बहुत ही अच्छा है बच्चों के लिए। 1 कप ले लें पानी और साथ आप ले लें आधा चम्मच कलौंजी, 1 दालचीनी और सब्ज़ चाय 1 चम्मच, सब्ज़ चाय 1 चम्मच, 1 चम्मच मेथरे। आप इसको तीनों चीज़ों को ले लें इकट्ठा। आप एक बोल लें, उसमें 2 कप बड़े वाले यही पानी के ऐड करें। इसमें अब जाएंगे कलौंजी और दालचीनी का 1 टुकड़ा, साथ मेथरे, मेथरे ऐड कर दूंगी। 1 चम्मच आपने लेना है मेथरे। और साथ आप ले सकती हैं ब्लैक चाय या सब्ज़ चाय। मैं सब्ज़ चाय ले रही हूँ। ये आपको जो मुनासिब लगे आप वही ले सकती हैं। लेकिन ये मेथरे और दालचीनी कलौंजी लाजमी डालनी है, इसको स्किप नहीं करना। ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी है, खांसी के लिए, नज़ला ज़ुकाम के लिए और साथ सीने की जकड़न के लिए। आप बच्चों को 2 चम्मच दें, सुबह दिन को 1 चम्मच और रात को सोते हुए लाजमी दें। बड़े भी 1 कप दिन का 2 टाइम पी सकते हैं। मैं अपने बच्चों को लाजमी देती हूँ। देखें फिर आपकी बच्चों की खांसी कहाँ चटपट में गायब होती है। आप ये ज़रूर ट्राई करें। 3 चीज़ों से, टिप से आपकी बच्चों की खांसी गायब हो जाएगी। ये आप अब छान लें, 1 कप ले लें। 2 कप आप पानी रखेंगे, उसमें 1 कप होगा रेडी। आप इसको फ़ौरन ही छान लें, इसमें कोई शुगर चीनी नहीं डालेंगे हम। इसको अब हाँ आप पूरे 1-2 घंटे के लिए रख सकते हैं। फिर उसके बाद आप फ्रेश ही बनाएं, ज़्यादा देर नहीं रखना। अगर आपको ये छोटी सी मेरी रेमेडी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सबसे पहले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।